लोग, आई होप कि आप अच्छे होंगे। फ्रेंड आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप अपने फ़ोन में नोटिफिकेशन रिंगटोन कैसे चेंज करेंगे। तो फ्रेंड बहुत ही सिंपल इजी स्टेप बताएंगे, आपको देखना है और फॉलो करना है। वीडियो की पूरी जानकारी लेने के लिए वीडियो लास्ट तक जरूर देखना। अगर फ्रेंड आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेल आइकन दबाइए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो फ्रेंड आपको ऑप्शन देखने को रहता है फ़ोन में सेटिंग को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद में इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ आपको ऑप्शन देखने को मिलता है फ़ोन में साउंड, तो आपको साउंड पे क्लिक कर लेना है। साउंड पे क्लिक करने के बाद में यहाँ से आपको अपने फ़ोन में नोटिफिकेशन रिंगटोन चेंज करना है। तो यहाँ से आपको ऑप्शन देखने को मिलता है फ़ोन में नोटिफिकेशन रिंगटोन, आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। आप यहाँ से अपने फ़ोन में कोई भी नोटिफिकेशन रिंगटोन चेंज कर सकते हैं, जो भी रखना चाहते हैं आप यहाँ से इस प्रकार सिलेक्ट करेंगे और अपने फ़ोन में नोटिफिकेशन रिंगटोन चेंज करेंगे। तो अगर फ्रेंड आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो गाइस तो वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले नेक्स्ट इंटरेस्ट वीडियो में। जब तक के लिए बाय, टेक केयर।